नमस्ते दोस्तों। तो आज चलिए बात करते हैं कि कार क्यों नहीं स्टार्ट होता है। कभी कभार होता है ना कि कार हमारी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो इसके ऊपर पहले से मैंने एक वीडियो बना के रखी है, तो मैं उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगी। तो आज मैं वो बातों के ऊपर रिपीट नहीं करूंगी जो कि मैंने पहले वीडियो में बता चुकी हूँ। आज कुछ नया बातें करते हैं, नया रीजंस बोलते हैं। तो इसमें मैं सबसे पहले जो बात करना चाहती हूँ वो है कि बैटरी की। तो अगर डेड बैटरी है तो वो तो पावर नहीं देगी, नेसेसरी जो पावर होता है वो नहीं देगी स्टार्टर को, तो फिर गाड़ी आपकी स्टार्ट नहीं होगी। तो आप पहले चेक कर लीजिए कि आपकी गाड़ी की जो बैटरी है वो ठीक ठाक है या नहीं। और आपकी जो बैटरी है वो ठीक है या नहीं वो बहुत ही इजीली आप पता कर सकते हैं। जैसे कि आप अपना गाड़ी का जो हेडलाइट है वो आप ऑन करके देखिए। अगर गाड़ी की लाइट ठीक से जल रही है तो ठीक है, अगर नहीं जल रही है तो इसका मतलब बैटरी में फॉल्ट है। और आप मल्टीमीटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप मल्टीमीटर यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे अच्छा वाला जो बैटरी होता है, गुड बैटरी का जो वोल्टेज आएगा वो 12.6 आना पड़ेगा। अगर उससे थोड़ा नीचे है, कम है, तो फिर आपका बैटरी में प्रॉब्लम है। अब बात करते हैं स्टार्टर की। स्टार्टर एक मैकेनिकल कंपोनेंट है जिसके थ्रू गाड़ी स्टार्ट होता है। अब अगर स्टार्टर ख़राब है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। और इसमें क्या मतलब, आपको कैसे पता चलेगा कि अगर आप स्टार्ट करना चाहे गाड़ी को तो उसमें क्या होता है कि उसमें एक साउंड आता है, जैसे कि एक ग्राइंडिंग नॉइज़ आता है। मतलब ठीक सा आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो साउंड आ रहा है गाड़ी का स्टार्टिंग में वो आपकी रेगुलर की नहीं है। तो इसमें आप पता कर सकते हैं कि स्टार्टर का प्रॉब्लम है। अब तीसरी बात जो आता है वो है कि ऑल्टरनेटर का। ऑल्टरनेटर एक ऐसा चीज़ है जिसके थ्रू गाड़ी की जो बैटरी है वो चार्ज होता है। अगर ऑल्टरनेटर काम नहीं करेगा तो फिर गाड़ी की जो बैटरी है वो चार्ज नहीं होगा। ऐसा होता है कि गाड़ी जितना चलेगा उतना ही मतलब गाड़ी की जो बैटरी है वो चार्ज होता रहेगा। लेकिन अगर ऑल्टरनेटर ख़राब है तो गाड़ी की जो बैटरी है वो चार्ज नहीं होगा। तो इसलिए आपको यहाँ पे भी आप मल्टीमीटर की यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपका वोल्टेज 13.8 से 14.2 तक ये आना चाहिए। अगर उससे नीचे हुआ तो फिर आपको देखना है कि हाँ ज़रूर यहाँ पे ऑल्टरनेटर का कुछ प्रॉब्लम तो है। अब बात करते हैं फ्यूल की। फ्यूल एक बहुत ही नॉर्मल चीज़ है, तो हम लोग ये तो पता ही है कि फ्यूल अगर नहीं है गाड़ी में तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि फ्यूल तो आपका ठीक है लेकिन फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। इसका भी कुछ रीज़न्स होता है, जैसे कि फ्यूल में क्वालिटी ख़राब होता है। कभी कभार फ्यूल का क्वालिटी में मतलब मिलावट होता है, इसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। और कभी कभार जो फ्यूल पंप है वो भी ठीक नहीं रहता है, वो ख़राब हो सकता है। या फिर फ्यूल पंप में आपका पावर ही नहीं जा ही नहीं रहा है, तो इसलिए भी हो सकता है। तो ये रीज़न्स थोड़ा सा आपको चेक करना है। और जहाँ से भी आप किसी भी ऑथेंटिक जगह से आप पेट्रोल या डीजल भरवाएं तो ही आपको बेटर रहेगा। और एक जो है वो है कि नो स्पार्क। विदाउट स्पार्क फ्यूल नॉट इग्नाइट। इसका मतलब स्पार्क नहीं है तो गाड़ी नहीं स्टार्ट होगी। तो इसका काफ़ी सारे मतलब रीज़न्स हैं, जैसे कि डिस्ट्रीब्यूटर जो कि फॉल्टी हो सकता है, या फिर बैड डिस्ट्रीब्यूटर कैप और रोटर, और इग्निशन जो कॉयल होता है उसमें भी कुछ इश्यूज़ हो सकता है, और फिर जो स्पार्क प्लग और वेयर उसमें भी इश्यूज़ हो सकते हैं। तो आपको ये थोड़ा सा चेक करना है। और अगर आप गाड़ी को गैरेज में भी लेकर जा रहे हैं तो भी आप बता सकते हैं, थोड़ा सा आइडिया आपको होगा कि क्या कुछ ख़राब हुआ है। तो इसमें आपका काफ़ी जल्दी काम बन सकता है। तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ रहा है कि अगर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है तो इसके लिए आपको क्या क्या चीज़ें आपको चेक करनी है। तो यहाँ पे मैं एक बात ज़रूर बताना चाहूँगी कि अगर आप लोग गाड़ी की सर्विसिंग थोड़ा सा ठीक ठाक टाइम में करवाएं तो ये प्रॉब्लम नहीं होगी। और गाड़ी को थोड़ा सा चलाइए। मतलब मैंने ना बहुत जगह पे देखा है कि गाड़ी तो खरीद ली है लेकिन गाड़ी को चलाते नहीं है। तो गाड़ी को आप लोग चलाइए, जितना गाड़ी आप लोग चलाएंगे उतना ही गाड़ी आप लोगों की ठीक रहेगा। तो गाड़ी आप लोगों की जितनी चलेगी आप लोगों को परेशानी बहुत ही कम होगी, क्योंकि गाड़ी डिस्टर्बेंस ज़्यादा नहीं देगी। तो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहेगा। अगर यूज़फुल है तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए। एंड टू गेट माई नेक्स्ट वीडियो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। टेक केयर, सेफ ड्राइव विथ लॉट्स ऑफ लव। बाय बाय।